आइए फिर दिल्ली का रुख करते हैं। दिल्ली से हमारे बीच में तशरीफ लाती हैं डॉक्टर वसीम राशिद साहिबा। वसीम राशिद साहिबा डॉक्टर हैं, सहाफी हैं, शायरा हैं, कॉलम नवीस हैं। उनकी शख्सियत के मुख्तलिफ हवाले हैं। वो जहाँ से भी पढ़ती हैं, जहाँ से भी बात करती हैं, जहाँ से भी गुफ्तगू करती हैं, उनका एक अपना अंदाज होता है, उनका एक जाविया नजर होता है। मैं गुजारिश करूँगा डॉक्टर वसीम राशिद साहिबा जो दिल्ली से तशरीफ लाती हैं, इस वक्त आएँ और हमें अपने ख्याल से नवाजें, अपनी गजल से नवाजें। दिरहम रखते हैं ना तो दौलत है ना दीनारो दिरहम रखते हैं, हम तो इतने ही में खुश हैं कि कलम रखते हैं। बहुत शुक्रिया। हम तो इतने ही में खुश हैं कि कलम रखते हैं। गुलाबी शहर के सुखन फहम लोगों को मेरा बहुत प्यार भरा सलाम। ऐसी सुखन फहमी पूरी आपकी दुआ से जगह जगह मुशायरे पढ़ते हैं बहुत कम देखने को मिलती है, और इतनी खूबसूरत टीम और इतनी अच्छी नुमाइंदगी। मैं राजस्थान उर्दू अकादमी और मौजम साहब को बहुत मुबारकबाद देती हूँ इतनी खूबसूरत महफिल सजाने के लिए। दोस्तों, सहाफ़ी हुई तो आपने सुनी लिया, लेकिन फसाद ज़दा शहर से आई हूँ, और इस फसाद में जो मोहब्बत और रिश्तों की महक मैंने देखी है, आप मुझे इजाजत दें, मैं अपनी बिल्कुल ताजा गजल जो अभी तक मैंने कहीं नहीं सुनाई है आपको सुनाना चाहती हूँ। बड़ी मोहब्बत और दिल से मैं गजल आपके लिए लेकर आई हूँ, मतलब समाप्त कीजिएगा। बहुत अच्छी निजामत अबरार, बहुत शुक्रिया। ये कह गई मेरे जलते मकान की खुशबू, ये कह गई मेरे जलते मकान की खुशबू, है इस धुएं में भी हिंदुस्तान की खुशबू। बहुत अच्छे, वाह वाह, शुक्रिया। ये कह गई सब, माफ़ कीजिएगा, है इस धुएं में भी हिंदुस्तान की खुशबू। ये कह गई मेरे जलते मकान की खुशबू, है इस धुएं में भी हिंदुस्तान की खुशबू, मुझे बचा लिया बढ़कर जो एक पड़ोसी ने। बिल्कुल बिल्कुल वो चीज जो मैंने चश्मदीद में आपके सामने गजल पेश कर रही हूँ, समझ लीजिए बिल्कुल वही जो मैंने पेश किया वही हुआ है। मुझे बचा लिया बढ़कर जो एक पड़ोसी ने, जमी से आने लगी आसमान की खुशबू। मुझे बचा लिया, बहुत शुक्रिया। मुझे बचा लिया बढ़कर जो एक पड़ोसी ने, जमी से आने लगी आसमान की खुशबू। शेर समाप्त कीजिएगा शमीम जयपुरी साहब। सितमगरों ने किया कत्ल जिसको गुलशन में, सितमगरों ने किया जिसको कत्ल गुलशन में, हर एक फूल में है उसी जवान की खुशबू। सितमगरों ने किया कत्ल जिसको गुलशन में, हर एक फूल में है उसी जवान की खुशबू। हजार साल से हैं दोनों साथ साथ यहाँ, हमारी ही गगा जमनी तहजीब को मेरा सलाम। हमारी तमाम बहनें यहाँ पर मौजूद हैं, शेर समाप्त कीजिएगा। हजार साल से हैं दोनों साथ साथ यहाँ, नहीं मिटेगी भजन की अजान की खुशबू। हजारों, बहुत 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 शुक्रिया, आपने मेरी बिल्कुल ताजा गजल को जिस तरीके से सुना है बहुत मोहब्बतें। हजार साल से है दोनों साथ साथ यहाँ, नहीं मिटेगी भजन की अजान की खुशबू। मक्ता समाप्त कीजिएगा। सितम के जहर भरे लफ्ज ही मिटेंगे वसीम, ये उम्मीद है मेरी अपने वतन के लिए। सितम के जहर भरे लफ्ज ही मिटेंगे वसीम, रहेगी बाकी हमारी जबान की खुशबू। रहेगी बाकी हमारी जबान की खुशबू। बहुत बहुत शुक्रिया।
अब आपने कह ही दिया कि मैं सहाफी हूँ, तो अगर आप मुझे इजाजत दे तो शाहीन बाग की खवातीन के नाम भी मैं एक नजर करती चलूँ, चार पांच शेर। पूरी दुनिया में जिस शाहीन बाग का डंका है, कम से कम मैं उनको सलाम करते हुए अपने दो चार शेर उनके लिए उनकी नजर करती हूँ। वैसे भी आज हमारा यौम खवातीन है, तो कम से कम हमें इतना तो करना ही चाहिए। पहले शेर, शाहीन बन के सारे जमाने पे छा गई, शाहीन बन के सारे जमाने पे छा गई, पर्दा नशीन औरतें सड़कों पे आ गईं। शाहीन बन के सारे, बहुत शुक्रिया बेटा, मुझे अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छे बेटा, बहुत शुक्रिया। शाहीन बन के सारे जमाने पे छा गई, पर्दा नशीन औरतें सड़कों पे आ गईं। मतलब समाप्त कीजिएगा। मैंने उनका वो बहुत मुश्किल वक्त देखा है जब चारों तरफ बारिश का पानी होता है और उसमें वो खड़ी रहती हैं। जाहिर है मैं वहीं रहती हूँ शाहीन बाग में ही। वक्त मुश्किल था लेकिन बिता ही लिया, वक्त मुश्किल था लेकिन बिता ही लिया, हमने मिट्टी को संदल बना ही लिया। वक्त मुश्किल था लेकिन बिता ही लिया, हमने मिट्टी को संदल बना ही लिया। शेर समाप्त कीजिएगा। सिंफ नाजुक, सिंफ नाजुक के जज्बे पे नाजा है हम, सिंफ नाजुक के जज्बे पे नाजा है हम, पत्थरों में भी रास्ता बना ही लिया। सिंफ नाजुक के जज्बे पे नाजा है हम, शबीना साहिबा, सिंफ नाजुक के जज्बे पे नाजा है हम, पत्थरों में भी रास्ता बना ही लिया, अपना हक छीनने को निकल आए हम, अपना हक छीनने को निकल आए हम, अपने आंचल को परचम बना ही लिया। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बहुत शुक्रिया। अपना हक छीनने को निकल आए, कितना अच्छा लग रहा है। बेचारे हमारे नौजवान बच्चे इतनी खूबसूरती से सुन रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया बच्चों। अपना हक छीनने को निकल आए हम, अपने आंचल को परचम बना ही लिया। कोई तब्दील करने चला था जिसे, कोई तब्दील करने चला था जिसे, उस तिरंगे को हमने बचा ही लिया। कोई तब्दील करने चला था जिसे, बहुत बहुत मोहब्बत है, बहुत शुक्रिया, बहुत इनायत। कोई तब्दील करने चला था जिसे, उस तिरंगे को हमने बचा ही लिया। अपने भारत पे जब वक्त आया बुरा, अपने भारत पे जब वक्त आया बुरा, हमने उसको गले से लगा ही लिया। अपने भारत पे जब वक्त आया बुरा, मौजम साहब, हमने उसको गले से लगा ही लिया। चांद अपने घरों से निकलने लगे, चांद इस्तियारा देखिएगा, इस्तियारा देखिएगा, चांद अपने चांद से चेहरे वाली यहाँ पर तमाम मेरी बहनें, चांद अपने घरों से निकलने लगे, अपना मुंह तीरगी ने छुपा ही लिया। चांद अपने घरों से निकलने लगे, अपना मुंह तीरगी ने छुपा ही लिया। देखिए देखिए आप हिम्मत तो शाहीन की, देखिए आप हिम्मत तो शाहीन की, आसमानों पे कब्जा जमा ही लिया। देखिए आज पूरी दुनिया शाहीन बाग का नाम ले रही है। देखिए आप हिम्मत तो शाहीन की, आसमानों पे कब्जा जमा ही लिया, अपना मुंह तीरगी ने छुपा ही लिया। चलिए इजाजत दीजिए कि मैं अपने एक मतलब और दो तीन शेर और आप लोगों की नजर करूं। इससे पहले मैं चार मिसरे अपनी बहनों की नजर करना चाह रही हूं आज। परों पर जख्म खारों से लगे तो गम नहीं कोई, चार मिसरे हाजिर कर रही हूँ शर्मिंद साहब। परों पर जख्म खारों से लगे तो गम नहीं कोई, जो फूलों को खिलाती है वही तितली बना देना, जो फूलों को खिलाती है वही तितली बना देना। सितम जितने भी हो, माँ बनकर हर औरत ये कहती है, सितम जितने भी हो, माँ बनकर हर औरत ये कहती है, मुझे अगले जन्म में फिर खुदा बेटी बना दे, मुझे अगले जन्म में, मुझे अगले जन्म में फिर खुदा बेटी बना देना। और एक गजल के एक मतलब दो तीन शेर में आप लोगों की और नजर कर रही हूँ। एक वो गजल है जो बार बार सुनाती हूँ और लोग उसकी फरमाइश करते हैं। तेरा ख्याल मेरी
अंजुमन में रहता है, थोड़ा सा मूड चेंज करना चाह रही थी मैं, तेरा ख्याल मेरी अंजुमन में रहता है, अजीब फूल है तन्हा चमन में रहता है, तेरा ख्याल मेरी अंजुमन में रहता है, अजीब फूल है तन्हा चमन में रहता है, मैं उससे दूर भी जाऊं तो किस तरह जाऊं, मैं उससे दूर भी जाऊं तो किस तरह जाऊं, वो इत्र बन के मेरे पैराहन में रहता है, मैं उससे दूर भी जाऊं। बहुत अच्छे राशि से, बहुत शुक्रिया, क्या कहने हैं डॉक्टर वसीम राशिद, मैं उससे दूर भी जाऊं तो किस तरह जाऊं, वो इत्र बन के मेरे पैराहन में रहता है, तेरी तलाश में थक जाते हैं कदम लेकिन, तेरी तलाश में थक जाते हैं कदम लेकिन, सुकूने कल्ब भी शामिल थकन में रहता है, तेरी तलाश में थक जाते हैं कदम लेकिन, सुकूने कल्ब भी शामिल थकन में रहता है। ये शेर मैं इस गजल में नहीं पढ़ती हूँ, लेकिन जयपुर में मुझे मालूम है ये शेर समझा जाएगा। देखिए, वो अपनी रूह के जख्मों को किस तरह गिनता, वो अपनी रूह के जख्मों को किस तरह गिनता, हमेशा उलझा हुआ वो बदन में रहता है, वो अपनी रूह के जख्मों को किस तरह गिनता, हमेशा उलझा हुआ वो बदन में रहता है। शेर समाप्त कीजिएगा। ये बात सच है नजरियात जिसके छोटे हों, ये बात सच है नजरियात जिसके छोटे हों, बड़े मकान में भी वो घुटन में रहता है, ये बात सच है नजरियात जिसके छोटे हों, बड़े मकान में भी वो घुटन में रहता है। एक शेर मेरा मक्ता मेरे प्यारे हिंदुस्तान के लिए, वसीम हिंद की मिट्टी में कैसा जादू है मेरा प्यारा वतन हिंदुस्तान, वसीम हिंद की मिट्टी में कैसा जादू है, कहीं भी जाऊं मेरा दिल वतन में रहता है, वसीम हिंद की मिट्टी में कैसा जादू है, कहीं भी जाऊं मेरा दिल वतन में रहता है, तेरी तलाश में थक जाते हैं कदम लेकिन, सुकूने कल्ब शामिल थकन में रहता है। बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बत से सुना, बहुत इनायत आप सभी बहुत खराब तरन्नुम है, मैंने आज तक जिंदगी में एक शेर भी तरन्नुम से नहीं पढ़ा, माफ कीजिएगा। आप कहेंगे तो मैं एक मतलब दो तीन शेर और मैं हाजिर कर सकती हूँ जी, मैंने जिंदगी में कभी तरन्नुम से नहीं पढ़ा, आता नहीं, तरन्नुम नहीं पढ़ पाती हूँ मैं, अब मैं क्या सुनाऊं। चलिए एक वो गजल में और सुनाती हूँ जो मैं बहुत कम पढ़ती हूँ। देखिए एक मतलब दो तीन शेर सुना दूंगी मैं आपकी फरमाइश पर, लेकिन तहत में ही पढ़ूंगी, माफ कीजिएगा। ए समंदर चंद ही पल मुस्कुराने दे मुझे, ए समंदर चंद ही पल मुस्कुराने दे मुझे, एक घरौंदा तो किनारे पर लगा बनाने दे मुझे, एक घरौंदा तो किनारे पर बनाने दे मुझे, मिल ना पाई तेरे दिल की तो मुझे गहराइयां, मिल ना पाई तेरे दिल की तो मुझे गहराइयां, अपनी यादों के भंवर में डूब जाने दे मुझे, मिल ना पाई तेरे दिल की तो मुझे गहराइयां, अपनी यादों के भंवर में डूब जाने दे मुझे, तू है मेरे, मैं बहुत कम रोमांटिक शायरी करती हूँ, कभी कभी हो जाती है तो आप लोगों को बर्दाश्त करनी पड़ेगी, लेकिन अच्छे से बर्दाश्त कीजिए इसको। तू है मेरे दिल की बस्ती में एक अरसे से मुकीम, तू है मेरे दिल की बस्ती में एक अरसे से मुकीम, अपने शहर दिल में बस एक बार आने दे मुझे, तू है मेरे दिल की बस्ती में एक अरसे से मुकीम, अपने शहर दिल में बस एक बार आने दे मुझे, बस तेरी एक दीप पे अटकी है ये सांसें वसीम, बस तेरी एक दीप पे अटकी हैं ये सांसें वसीम,
आखिरी हिचकी से पहले मुस्कुराने दे मुझे, बस तेरी एक दीप जलती है ये सांसे वसीम, आखिरी हिचकी से पहले मुस्कुराने दे मुझे। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। देखिए बदल की खूबसूरती है दोस्तों, जो मोहतरमा नसीम राशिद ने यहाँ पर सुनाई है, हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं, आपने अच्छी शायरी सुनी।